सोचिए अगर आप शाम को अकेले वापस अपने घर आ रहे हो और आपको अचानक हार्ट अटैक आ जाए तो आप क्या करेंगे। शायद आप सोच रहे हैं कि आपकी जान चली जाएगी। जी ऐसा बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि हार्ट अटैक के दौरान आपके पास लगभग सिर्फ 10 सेकंड्स ही होते हैं। इंडिपेंडेंट। तो ऐसे में आप अपनी जान इस विधि से बचा सकते हैं। जब आपको हार्ट अटैक आए तो आपको जोर जोर से खांसना चाहिए, क्योंकि जब आपको हार्ट अटैक आता है तो आपकी जोर की सांसें फेफड़ों को ऑक्सीजन से भर देती हैं और खांसने से आपका दिल सिकुड़ता है और फिर सांसों की वजह से फूलता है, जिससे रक्त संचालन नियमित रूप से चलता रहता है और इससे आपके बचने की संभावनाएं काफी हद तक बढ़ जाती हैं। जहां तक हो सके इस संदेश को हर एक तक पहुंचाएं। एक हृदय डॉक्टर ने तो यहाँ तक कहा कि अगर हर व्यक्ति यह संदेश 10 लोगों को भेजे तो एक जान बचाई जा सकती है। आप सबसे निवेदन है कि चुटकुले भेजने के बजाय यह संदेश सबको भेजे ताकि लोगों की जान बच सके।